आदरणीय, अगर आपको पुरानी खांसी है, नज़ला है, जुकाम है बहुत समय से, तो हम आपको एक अच्छा योग बता रहे हैं। वो है अपामार्ग के बीज। अपामार्ग के बीजों को 100 ग्राम को आपने तवे पे भून लेना है, उसको कूट कर पीस कर बारीक कर लेना है। उसमें 100 ग्राम ही आप जिन्हें त्रिफला डालना है। ये 200 ग्राम संख्या में हो गए। उसमें 20 ग्राम आपने काली मिर्च का सेवन करना है और फिर इसको आपने गर्म पानी से सुबह शाम दिन में 2 बार इस्तेमाल करना है। आपका पुरानी खांसी, जुकाम, नज़ला एकदम से ठीक हो जाएगा।